हेलो दोस्तों, सभी दोस्तों का नमस्कार। मैं योगी दिलीप आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube चैनल योगा विद दिलीप पर। कैसे हैं दोस्तों? ठंड का मौसम शुरू हो गया है और आप सभी को पता है ठंड आते ही सर्दी, खांसी, जुकाम, बहुत सारी समस्याएं दोस्तों सबको होने लगती हैं दोस्तों। जहां तक अगर किसी माताएं बहनें किसी को भी अस्थमा की समस्या हो, अस्थमा वाले पेशेंट के लिए तो यह ठंड का मौसम बहुत ही घातक है दोस्तों। तो दोस्तों आज हम कुछ ऐसे योगासन प्राणायाम आपको बताएंगे जिससे आप पूरे ठंड बिल्कुल सही रहेंगे दोस्तों। ना आपको सर्दी होगा, ना खांसी होगा, ना जुकाम होगा। यहाँ तक अस्थमा भी होगा तो अस्थमा भी आपका बिल्कुल पूरा ठंड सही रहेगा। नहीं तो ठंड आते ही दोस्तों अस्थमा वाले पेशेंट के लिए बहुत ही समस्या पैदा कर देता है दोस्तों। तो दोस्तों जिसको भी सर्दी, खांसी, जुकाम और अस्थमा की समस्या हो, आज हम उनके लिए कुछ ऐसा प्राणायाम बताएंगे दोस्तों कि वो बिल्कुल ठीक रहेंगे दोस्तों। उनको सर्दी, खांसी, जुकाम पहली बात तो होगी नहीं और न उनको ठंड लगेगी दोस्तों। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। पहला प्राणायाम इसमें हम करेंगे भस्त्रिका प्राणायाम। जो पद्मासन लगा सकते हैं दोस्तों ऐसे पद्मासन लगा लेंगे, और जो नहीं लगा सकते हैं वो सुखासन में बैठ के कर सकते हैं दोस्तों। भस्त्रिका प्राणायाम दोस्तों आप 2 मिनट करिएगा, आपकी सारी ठंड दूर हो जाएगी। यहाँ तक आपको पसीना बहने लगेगा दोस्तों। इतना अच्छा प्राणायाम है दोस्तों ये। चलिए आपको हम करके दिखाते हैं दोस्तों। पहले इसमें हम सांस भरते हुए दोनों हाथ को ऊपर ले जाएंगे और सांस को छोड़ते हुए नीचे, सांस को भरते हुए ऊपर, सांस को छोड़ते हुए नीचे। सांस को भरते हुए ऊपर और सांस को छोड़ते हुए नीचे। ये हमारा भस्त्रिका प्राणायाम है दोस्तों। कितना भी आपको ठंड लग रहा हो दोस्तों, 2 मिनट आप कर लीजिएगा साथियों, आपकी ठंड बिल्कुल दूर हो जाएगी दोस्तों और शरीर में बिल्कुल गर्माहट आ जाएगी दोस्तों। यहाँ तक अगर 5 मिनट कर देते हैं दोस्तों, पसीना भी आने लगता है दोस्तों। इतना अच्छा ये प्राणायाम है सर्दी, खांसी, जुकाम, अस्थमा के पेशेंट के लिए। ठंड में बहुत ही अच्छा आसन है दोस्तों। दोस्तों हमारा फेफड़ा बिल्कुल सही रहता है इससे। जब भी हम सांस लेते हैं और बाहर छोड़ते हैं, हमारा फेफड़ा बिल्कुल फूलता और सिकुड़ता है दोस्तों। जब हम सांस भरते हैं देखिएगा सीना हमारा ऊपर आया दोस्तों, और जब सांस को छोड़ते हुए तो सीना हमारा नीचे आ जाता है दोस्तों। ये फेफड़ों के लिए बहुत ही अच्छा आसन है दोस्तों। सर्दी, खांसी, जुकाम बिल्कुल भगाए इससे दोस्तों। ये प्राणायाम इतना अच्छा आसन है। तो भस्त्रिका प्राणायाम दोस्तों 2 से 5 मिनट आपको करना है। चलिए फिर से आपको करके हम दिखा देते हैं। दोनों हाथ को ऊपर ले जाएंगे सांस को भरते हुए और सांस को छोड़ते हुए नीचे। इसको भी आप 3 तरीके से कर सकते हैं दोस्तों। मध्यम, सामान्य, तीव्र गति। मध्यम ये मध्यम गति है दोस्तों। अब तीव्र गति करके आपको दिखाते हैं। ये तीव्र गति हो गई दोस्तों। ये सामान्य गति।
ये समान गति है दोस्तों। 2 से 5 मिनट करिएगा दोस्तों, सर्दी खांसी जुकाम बिल्कुल आपका दूर हो जाएगा, बिल्कुल आपके निकट नहीं आएगा दोस्तों। और अस्थमा वाले पेशेंट के लिए तो बहुत ही अच्छा आसन है दोस्तों ये प्राणायाम। इसका अभ्यास आप लोग जरूर करिएगा दोस्तों। 2 से 5 मिनट करिएगा और आप देखिएगा सारी ठंडी आपकी दूर हो जाएगी और आपको सर्दी खांसी जुकाम कभी होगा ही नहीं दोस्तों। दूसरा प्राणायाम इसमें करेंगे हम दोस्तों अनुलोम विलोम। अनुलोम विलोम एक ऐसा प्राणायाम है दोस्तों जिससे आपका शरीर बिल्कुल शुद्ध होता है दोस्तों, सारी नाड़ियों को शुद्ध करता है दोस्तों। और आपको अस्थमा की समस्या भी हो तब भी वो बहुत ही फायदा करता है दोस्तों। तो चलिए हम अनुलोम विलोम का अभ्यास अब शुरू करते हैं दोस्तों। पहले सांस को अंदर भरेंगे दाहिने नाक से, दाहिने नाक से सांस को भरना है दोस्तों, बाएं नाक से छोड़ देना है। फिर बाएं नाक से हम सांस को अंदर भरेंगे और दाहिने नाक से छोड़ देंगे दोस्तों। ध्यान ये रखिएगा दोस्तों, जब भी आप बाएं नाक से सांस को भरेंगे दाहिने छोड़ना है और दाहिने से भरना है सांस को तो बाएं से छोड़ना है दोस्तों। चलिए, ये हमारा विष्णु मुद्रा है दोस्तों। अगर विष्णु मुद्रा बना सकते हैं, विष्णु मुद्रा में आ जाएगी ना, तो आप वैसे भी कर सकते हैं दोस्तों। पाँच मिनट से 10 मिनट प्रत्येक दिन करिएगा। अगर 5 मिनट से 10 मिनट भी आप अभ्यास इसका करते हैं दोस्तों ना, तो आपको सर्दी खांसी जुकाम यहाँ तक अस्थमा की समस्या अगर होगी तो बिल्कुल सही हो जाएगी। पहली बात तो आपको होगा ही नहीं अगर इसका अभ्यास करते हैं। और दोस्तों, इस 2 प्राणायाम का अभ्यास आपको कितनी भी पुरानी से पुरानी अस्थमा, दमा, यहाँ तक टीबी भी हो तो दोस्तों ये 2 प्राणायाम ऐसे हैं जिसको करने से आप बिल्कुल सही रहते हैं दोस्तों। अगर आपको भी ऐसी समस्या होगी तो आप बिल्कुल सही हो जाएंगे। बहुत पुराना से पुराना अस्थमा और टीबी जो भी होगा आपको दोस्तों, दमा, बिल्कुल आपका सही हो जाएगा दोस्तों। लेकिन आपको करना पड़ेगा साथियों। आप प्रत्येक दिन नियम से करते हैं अगर दोस्तों इस प्राणायाम का अभ्यास, तो आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे दोस्तों। सांस को हमने अंदर भरा बाएं नाक से, दाहिने नाक से छोड़ दिया दोस्तों। तो इसका ध्यान आप जरूर करिएगा दोस्तों। जब भी आप बाएं नाक से सांस को लेते हैं तो दाहिने नाक से छोड़ना है और दाहिने नाक से सांस को लेते हैं तो बाएं नाक से छोड़ना है दोस्तों। इसका ध्यान आप जरूर रखिएगा दोस्तों। तो ये हमारे 2 प्राणायाम थे दोस्तों। आपको सर्दी खांसी जुकाम, अस्थमा, दमा, यहाँ तक टीबी भी हो तो दोस्तों इसका अभ्यास आप लोग जरूर करिएगा दोस्तों। और कितना भी पुराना आपका अस्थमा हो, ये रामबाण इलाज है दोस्तों। तो ये इसका अभ्यास आप लोग जरूर करिएगा दोस्तों। आई होप आप लोग को वीडियो पसंद आई होगी दोस्तों। वीडियो पसंद आई हो दोस्तों तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों। और नोटिफिकेशन बिल को ऑल पे जरूर सेलेक्ट करें दोस्तों, ताकि ऐसे हेल्थ से रिलेटिव वीडियो आपको मिल सके दोस्तों। तो मैं योगी दिलीप आप लोगों से इजाजत लेता हूं दोस्तों। फिर मिलते हैं दोस्तों किसी अन्य टॉपिक्स पे। तो जय हिंद, जय भारत दोस्तों। और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों।